अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं मेरा इंफॉर्मेटिव मैकेनिकल चैनल मैक एंड टेक स्किल्स। सो वीवर, उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे और बाआफियत होंगे। सो वीवर, आज जो है डेली रूटीन की तरह आज भी मैं अपने चैनल में जो ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, और इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि आप अपने व्यूवर्स को कंप्लीट तरीके से इन्फॉर्म किया जाए कि एक अंडर कंस्ट्रक्शन विले में या अंडर कंस्ट्रक्शन हाउस में जो किचन्स का पानी है या टॉयलेट्स का पानी है या इसके साथ जो हमारे पास ड्रेसिंग एरियाज़ में वाटर होता है या लॉन्ड्री एरियाज़ में वाटर होता है, उसको कैसे ड्रेन किया जाए। तो इंग्लिश में हम इसको टॉपिक दे सकते हैं कि हाउ टू ड्रेन आवर टॉयलेट वाटर फ्रॉम द एक्सटर्नल एरिया टू एक्सटर्नल नेटवर्क। सो वीवर, यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे पास जो यहाँ पे यूज़ किए गए पाइप हैं वो दो टाइप के पाइप यूज़ किए हैं, और ये पाइप यूज़ करने का मकसद जो है खाली आपको इस बारे में इंफॉर्मेशन देना है कि ड्रेनेज पाइप के लिए पीवीसी पाइप और यूपीवीसी पाइप का इस्तेमाल किया जाता है। उनमें क्या साइजेस होते हैं, उनकी वॉल की थिकनेस क्या होती है। सो वीवर, यहाँ पे देख सकते हैं ये 110 mm का पाइप है, और इसके साथ जो पाइप यूज़ किया गया है 160 mm का है। तो इस पाइप को यूज़ करने का जो पर्पस है, जितना भी 110 mm का पाइप है उसके अंदर जो विलेज से पानी आ रहा है, ड्रेनेज का पानी, जिसमें फ्लो ड्रेन का पानी है यानी जिसको फ्लो ट्रैप कहते हैं, वॉश बेसन का पानी है जिसको बेसन कहते हैं, शावर का पानी है, ये बाथ टब का पानी है, और जिसमें लॉन्ड्री का पानी है, वॉशिंग मशीन का और डिश वॉशर का पानी है, वो सब पानी जो भी पाइप कलेक्ट कर रहा है वो है 110 mm का क्लास 4 का पाइप। ये देख सकते हैं। इसके साथ जो पाइप हमने यूज़ किया है वो पाइप है 160 mm का पाइप। 160 mm का पाइप पूरे विले के अंदर से जो WC हैं, जिसमें अरबिक WC और इंग्लिश WC हैं, उनका पानी ये यहाँ पे कलेक्ट कर रहा है। तो और उसके साथ साथ जितने भी राइज़र हैं फर्स्ट फ्लोर से या ग्राउंड फ्लोर से या रूफ फ्लोर से, वो राइज़र भी WC का पानी लेके इस 160 mm के पाइप के अंदर शामिल हो रहे हैं। सो वीवर, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दो पाइप जो है पैरेलल मूव कर रहे हैं, और यहाँ पे एक फ्लो ड्रेन का यूज़ किया गया है, और जितना भी पानी है रॉक फाउंडेशन के अंदर से मूव होता हुआ एक्सटर्नल नेटवर्क में शामिल होता है। उसके बाद इंस्पेक्शन चैम्बर में ड्रॉप होता हुआ ये सिटी ड्रेनेज वाटर में शामिल हो जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जितने भी पाइप लगाए गए हैं वो 1% स्लोप के साथ हैं, और बड़ी ही आसानी से यहाँ पे और बड़ी तरतीब के साथ फिटिंग्स का यूज़ किया गया है। आगे चलते हैं तो मैं यहाँ पे आपको एक रेन पाइप के बारे में बताऊंगा जो इनसाइड वॉल में एम्बेडेड है और रूफ से पानी को फ्री डिस्चार्ज करेगा यहाँ पे। सो वीवर्स, आगे की तरफ चलते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं 2 क्लीन आउट का यूज़ किया गया है यहाँ पे, क्योंकि हमारे पाइप का जो डिस्टेंस है वो 30 मीटर है, तो 30 मीटर के बीच में देख सकते हैं क्लीन आउट का यूज़ किया गया है। पाइपों के साइज़ यहाँ पे मेंशन है, पाइपों की जो वॉल थिकनेस है, जिसमें जैसे जैसे क्लास बढ़ती है पाइपों की वॉल थिकनेस बढ़ जाती है। ये देख सकते हैं 16 बार का एक यूपीवीसी का पाइप ये इंस्टॉल किया गया है, क्लास 5 का पाइप है ये। सो व्यूअर्स, आगे की तरफ मूव करते हैं तो ये देख सकते हैं 1% स्लोप के साथ ये दोनों पाइप जो है आगे की तरफ मूव कर रहे हैं, और यहाँ पे देख सकते हैं पाइप जो है 90 डिग्री में डाइवर्ट हो रहे हैं। तो व्यूअर, जहाँ भी पाइप 90 डिग्री में डाइवर्ट्स होंगे तो उसकी बैक पे लाजमी क्लीन आउट का पॉइंट इंस्टॉल किया जाएगा। वो क्लीन आउट का जो पाइप है वो मेंटेनेंस पर्पस के लिए यूज़ किया जाएगा, क्योंकि जब यहाँ पे बैक फिलिंग कंप्लीट हो जाएगी और जब टाइलिंग हो जाएगी तो आपके पास कोई ऑप्शन नहीं रहेगा पाइपों को क्लीन करने का या मेंटेनेंस करने का या उनकी ब्लॉकिंग को रिमूव करने का। तो यहाँ पे दो पाइप जो हैं इस तरह से क्लीन आउट के यूज़ किए गए हैं। सो हर 30 मीटर के बीच में एक क्लीन आउट का इस्तेमाल किया जाता है। हम आगे की तरफ बढ़ते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं वेस्ट वाटर की लाइन में गली ट्रैप का यूज़ किया गया है, ताकि पानी जो है इंस्पेक्शन चैम्बर की स्मेल बैक साइड पे बैक न मार सके, तो यहाँ पे गली ट्रैप का यूज़ किया गया है। तो अब हम जो है आगे की तरफ लेके जाएंगे इसको। तो आगे की तरफ आपको इंस्पेक्शन चैम्बर में बताएंगे कि जो इंस्पेक्शन चैम्बर में पाइप ड्रॉप हो रहे हैं और जो वहाँ से जो इनलेट है और जो आउटलेट है, इन दोनों में जो है 4 से 5 सेंटीमीटर का फ़र्क रहेगा। यानी जो इनलेट है, ये 3 इनलेट नज़र आ रहे हैं आपको, ये तीनों इनलेट जो है इनकी हाइट ज़्यादा होगी पाइपों की, और जो
यहाँ पे एक पाइप देख रहे हैं जो आउट गोइंग पाइप है, ये नीचे होगा 4 से 5 सेंटी, ताकि इंस्पेक्शन चैम्बर में ज़रा भी पानी स्टॉक ना हो सके। सो वीवर, उम्मीद करता हूँ आज की जो वीडियो है आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो मुझे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और मेरे चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। नई वीडियो आने तक के लिए आपसे इजाज़त चाहूँगा।